हेलो एवरीवन, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय चैनल फूड इज फूड। और आज हम बनाने वाले हैं सर्दियों वाली एक स्पेशल चाय। तो बिना देरी किए चलते हैं। आज हम बनाने वाले हैं मिट्टी के बर्तन में एक स्पेशल चाय जो आपकी पुराने से पुराना सर्दी, जुकाम, खांसी और सर दर्द को सही कर देगा। तो ये मैंने लिया हुआ एक मिट्टी वाला बर्तन। तो इसके लिए हमें सबसे पहले मिट्टी वाला बर्तन ही चाहिए। ये घर में आपको बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा क्योंकि ये करवा चौथ के व्रत में यूज़ होता है, तो घर में रखे ही रहते हैं। या फिर मिट्टी वाले जहाँ पे मिट्टी के घड़े मिलते हैं उससे भी आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले गैस ऑन करके इसको हमने गैस पर रख दिया है और उसमें रख दिया है, हम डाल दिया है हमने 1 कप पानी। हम बनाने वाले हैं 1 कप चाय, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको जितनी भी चाय बनानी है उसी के अकॉर्डिंग आप पानी ले लीजिए। और इसमें डालेंगे आधा चम्मच के करीब चाय पत्ती, 4-5 लौंग, इनको हमने कूट लिया है, दरदरा पीस लिया है और इसको इसमें डाल देंगे। और थोड़ा सा इसमें डालेंगे हम काली मिर्ची का पाउडर, बस 1 पिंच ही डालना है। और 1 पिंच के करीब ही हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। और इसमें ही मैंने लिए हुए हैं 5 तुलसी के पत्ते, ताज़ा पत्ते हमें लेने हैं। और इनको अच्छे से पहले मैंने धो लिया है और इनको तोड़कर, जैसे मैं तोड़ रही हूँ उस तरीके से इसको तोड़कर इसमें डाल देंगे। पत्तों को पहले अच्छे से धो लेना है। तुलसी पत्ते की चाय बेहद ही स्वादिष्ट तो लगती ही है, साथ में बेहद ही गुणकारी भी होती है। तो ऐसे रफली हमें इनको तोड़कर डाल देना है, हमें इनको कूटना नहीं है, ना इनका पेस्ट बनाना है। और अब इसमें हम डालेंगे 1 पिंच के करीब ही पीपल पाउडर, यानी कि जो पीपल का पेड़ होता है उसके बीज आते हैं, 1 पिंच के करीब ही सूखे हुए पीपल के बीज होते हैं जो, उनको मैंने पीस कर डाल दिया है, दरदरा पीसा है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। ये आपको आसानी से किसी भी मसाले वाली दुकान पर मिल जाते हैं। और ये है अर्जुन की छाल। अर्जुन की छाल जो हार्ट पेशेंट है उसके लिए बेहद ही फ़ायदेमंद होती है। तो इसमें ये देखें, मैंने आपको ये भी आसानी से मसाले वाली दुकान पर मिल जाती है। ये अर्जुन की छाल ली हुई है मैंने, इतना सा पीस ही हमको चाहिए 1 कप चाय के लिए। और उसको भी दरदरा कूट लिया है। आप इसको भी कूट कर इकट्ठा रख सकते हैं, रोज़ रोज़ पीसने की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो थोड़ी सी अर्जुन की छाल लेकर उसको दरदरा पीस कर हमने इसमें डाल दिया है। और अब इसमें हम डालेंगे, पहले इनको मिला देंगे अच्छे से। और अब इसमें डालेंगे हम अदरक, छोटा सा पीस अदरक का लिया हुआ है। और इसको भी कद्दूकस करके या इसको कूट कर भी आप डाल सकते हैं। और बस अब इनको उबलने देना है, जब तक कि पानी आधा हो जाएगा तब तक हम इसको उबलने देंगे। आप इस चाय को बिना दूध डाले भी पी सकते हो। जब ये पानी उबलकर आधा रह जाएगा तब आप इसको छान कर पी लीजिए। ये बिना दूध की भी बेहद ही गुणकारी होती है। तो पहले हम लेकिन इसको दूध वाली चाय बना रहे हैं। पानी उबलकर रह गया है आधा, और ये देखिए काफ़ी अच्छे से सारे जो हमने मसाले इसमें ऐड किए हैं चाय वाले अच्छे से उबल चुके हैं। और अब इसमें डाल रहे हैं हम 1 कप दूध। जिस कप से हमने पानी लिया था वही कप हमने भरकर दूध लिया हुआ है, वो मैंने एक कटोरी में कर लिया है। और इसको अब हम डाल दें, क्योंकि कप से दूध अच्छे से नहीं जाता है इसमें, इसलिए मैंने कटोरी में कर लिया है। लेकिन है 1 ही कप दूध ये। और जैसा आप मीठा पसंद करते हैं उतनी आप चीनी डाल लीजिए। ये मैंने स्वाद के अकॉर्डिंग इसमें चीनी डाल दी है। और अब टाइम है इसको फिर से उबलने का। दूध और चीनी डाल दिए गए हैं। इसको जब तक ये उबाल आए चलाते हुए रहेंगे हम, जब तक इसमें उबाल आएगा। उसके बाद भी हम इसको 2 से 3 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर उबालते रहेंगे और चलाते हुए रहेंगे ताकि चाय बाहर ना निकले। जो आप मिट्टी का बर्तन यूज़ कर रहे हो चाय बनाने के लिए, अगर उसमें पाइप लगा हुआ है, जैसा बर्तन मैंने लिया हुआ है इसमें साइड में पाइप है, अगर उससे आपको लगता है कि चाय निकलने का डर रहेगा तो आप उसके ऊपर
आटा लगा सकते हैं, गीला हुआ आटा जैसे गूंदा हुआ आटा है वो लगा दीजिए। आप बाहर की साइड भी लगा सकते हैं या अंदर की साइड भी लगा सकते हैं, उससे चाय बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। लेकिन मैं 1 कप चाय बना रही हूँ, वो बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। लेकिन ज़्यादा चाय बनाते हैं तो बाहर निकलने का डर रहता है, लेकिन 1 कप चाय बनाओगे तो चाय बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। आप लगातार चलाते रहिए, कोई भी गैस पे मैसी नहीं होगी, ना ही चाय इस पाइप से बाहर निकल कर आएगी। बस आप लगातार चलाते रहिए और देखिए जो चाय है उबलनी शुरू हो गई है। और हमें इस तरीके से, जैसे मैं चला रही हूँ, ऐसे चलाते हुए रहना है। अब चाय में उफान आ गया है और उफान आने के बाद भी हमें 2 से 3 मिनट इसको लगातार चलाते रहना है। इस बात का ध्यान रखना है कि चाय बाहर ना निकले। अगर आपसे वो कंट्रोल नहीं होता है तो आप थोड़ी देर के लिए गैस को भी बंद कर सकते हैं। जैसे ये चाय नीचे बैठ जाएगी फिर से ऑन कर दीजिए, कभी धीमी आंच पर कभी मीडियम आंच पर। तो आप दोनों तरीके से चाय को बैलेंस कर सकते हैं। बस चाय बाहर नहीं निकलनी चाहिए, क्योंकि अब बाहर निकलेगी तो ज़्यादा काम बढ़ जाता है। उसका कोई और रीज़न नहीं है कि कुछ और होगा, बस इसलिए आप बस आँच को आपको बैलेंस करना है। तो लगातार चलाते रहेंगे उबाल आने के बाद भी। तो 2 से 3 मिनट इसको मैंने अच्छे से उबाल लिया है। अब टाइम है गैस को बंद करने का और गर्मा गर्म चाय को सर्व करने का। ये देखिए उबाल आने के बाद भी इसको मैंने 2-3 मिनट और उबाल लिया है, अच्छे से उबल चुकी है। और देखिए आप साइड से देख सकते हैं इसका जो पाइप है, मैंने कोई भी इसमें आटा नहीं लगाया है और चाय बिल्कुल भी नहीं निकल रही है। तो थोड़ी चाय इससे नहीं निकलती है। चाय अच्छे से उबल चुकी है और अब गैस को कर देंगे हम बंद। आप चाहे तो इस तरीके के मिट्टी वाले बर्तन को चाय को सर्व करते समय भी यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी ट्रेडिशनल लुक लगेगा, काफ़ी अच्छा लगेगा इस तरीके के बर्तन से अगर हम गर्मा गर्म चाय सर्व करेंगे, लेकिन गैस से उतार कर और छानने के बाद। तो वैसे चाय अच्छे से उबल चुकी है और गैस को कर देंगे अब हम बंद और चाय को छान लेंगे। गैस बंद हो गई है, अब चाय को छान लेते हैं सावधानी से, क्योंकि एक बर्तन गर्म है। अब ले लेंगे हम कप और चाय को उसमें गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो ये थी हमारी स्पेशल सर्दियों वाली चाय। आप इसको डेली पिएं, आपको सर्दी खांसी जुकाम और सिर दर्द वाली परेशानियां नहीं सताएंगी। आशा करती हूँ कि आपको ये स्पेशल सर्दियों वाली चाय की रेसिपी जरूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के पास ये वीडियो शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय एंड टेक केयर।